कितना कम लग रहा सर आपको अभी? अभी तो सर 50% कम लग रहा है। इतना रिलीफ आपको 5-6 साल में जहाँ पे भी घूमे हैं वहाँ पे लगा है? कभी नहीं सर, अभी इतना लग रहा है, कभी नहीं लगा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम अब्दुल हकीम है। जैसे कि आप सब जानते हैं कि मेरा कैरोप्रैक्टिक एंड फिजियोथेरेपी सेंटर है, जहाँ पे काफ़ी सारे क्लाइंट्स आते हैं। अभी आज मेरे पास एक क्लाइंट विनोद भाई आए हैं हुबली से। कल विनोद भाई यहाँ पे आए थे। कल से आज तक 4 सेशन हो गए सर विनोद भाई के साथ। अभी विनोद भाई का रिव्यू लेंगे। क्या तकलीफ थी विनोद भाई आपको? बैक पेन हो रहा था सर, सोने के टाइम पे जैसे ही मैं हिल जाता हूँ तो तकलीफ होता है। 3-4 बार उठना पड़ता है एक दिन में रात पे। ओके। और जो भी वेट उठाता हूँ तो वेट उठाने नहीं देता था। तो कब से थी तकलीफ आपको ये? एक 3 साल से सर, 3 साल लॉकडाउन से। से। इसके लिए आपने कहीं बताया होगा बताया विनोद था भाई, सर, किधर 2 बताया था 2 आपने? जगह दिखाया था, सचिन बोल के था, वहाँ पे डॉक्टर एक है, ओके, वो यही था। मगर उस टाइम पे क्या सर, कोविड था, इसके लिए वो स्कैन-विन करने के लिए अलाउ नहीं किए। ओके। टैबलेट्स वगैरह दिए थे, हाँ, वहाँ पे लिया। बाद में वो घिसते हैं ना सर, हाँ, वहाँ हाँ। पे भी गया था मैं। मसाज मसाज इसकी, कराने, हाँ, अच्छा। वहाँ पे भी गया था, हुँ, थोड़े दिन के लिए आराम लगा हो। हुँ, फिर से मेरे को 1 वीक से बहुत ज़्यादा परेशान हुआ हुँ, और यूट्यूब में मैं सर्च किया आपको, हुँ। तो लगा मेरे को कि यहाँ पे काम हो सकता है बोल के मैं इसीलिए ज़्यादा देर ना करते हुए जल्दी आ गया। ग्रेट। हाँ, आपने जो उम्मीदों के साथ यहाँ पे आए थे, हाँ सर। उम्मीदों के हिसाब से आपको रिज़ल्ट मिला या हाँ, नहीं? रिज़ल्ट कुछ मिला है सर, रिज़ल्ट जो मिला है जो सर। सोच के आए थे, जो परसेप्शन मेरा लेके आए थे, उससे अलग कुछ लगा आपको? नहीं सर, जो सोच के आया था सर उससे अच्छा मिला है सर। अच्छा लगा। तो आपने बताया था कि पहले जब ट्रीटमेंट लिया था, थोड़े दिन कम था, फिर से चालू हो गया। हाँ जी। तो यहाँ पे अभी आप आके 2 दिन हो गए, अभी तो कम लग रहा। आगे फिर हो सकता है बोल के ऐसा कुछ डाउट है आपके ऐसा नहीं दिमाग में? सर, आगे से ऐसा कुछ हो सकता है जी, ऐसा जी। नहीं है। क्यों बोल के आप जो ब्लॉकेज था ना सर, वो ब्लॉकेज रिलीज़ हो गया अभी। आपको महसूस हो हाँ, रहा है महसूस हो रिलीज़? रहा है सर। ठीक है। नींद एक बार किया ना सर, तभी हाँ, मालूम पड़ गया कि हाँ, ऐसा जैसे ही बॉडी हिलता था ना सर, ओके। मेरे को शॉक जैसा लगता था और हाँ, उठ जाता था। अभी ग्रेट। कल तो नहीं हुआ ऐसा।
तो कल को आज को कितने परसेंटेज कम है सर नहीं, आपको पूरा अभी? पूरा परसेंटेज पूरा ऑलमोस्ट क्लियर हुए जैसे? क्लियर हुआ है सर। चलो ग्रेट सर। अभी मैंने आपको जो भी एडवाइस दिया उसको फॉलो करेंगे। हाँ, करते 1 हैं। मंथ के बाद एक और मर्तबा एडजस्टमेंट के लिए आप आएँगे ठीक है, सर। हाँ, ठीक है। आपका बहुत-बहुत शुक्रिया जो आप हमारे ऊपर इतनी उम्मीदें लेके आए थे। ऐसा नहीं है सर, कल के रोज़ आप यहाँ जो काम करते हैं ना बहुत लोग नहीं कर सकते सर। हुँ, जो लोगों का पेन रहते हैं सर, खाली पेन बोल के इतना ही नहीं रहता सर। जी, अभी रात को अगर मैं सोऊँगा नहीं तो दिन में ठीक से काम नहीं करूँगा सही बात और है। काम ठीक से नहीं होगा तो प्रेशर होगा। प्रेशर जी, से क्या टेंशन बढ़ेगा। जी, जी। वो आप टेंशन निकाल दिए मेरा, वो हुँ, आपका बहुत बड़प्पन है। ऐसी कोई बात नहीं, कोशिश तो तहे दिल से कर रहे हैं हम ये सब चीज़ों के लिए। तो दोस्तों जो भी आपकी प्रॉब्लम्स रहते हैं, मिसाल के तौर पे आपके गर्दन में दर्द हो, कमर में दर्द हो, घुटनों में दर्द हो, ये सब चीज़ों के लिए यहाँ पे पेन ट्रीटमेंट दिया जाता है, पेन मैनेजमेंट के लिए ट्रीटमेंट दिया जाता है। आपको जब भी ज़रूरत है, कभी भी यहाँ पे आके यहाँ पे जो भी सर्विसेज़ हम प्रोवाइड कर रहे हैं, इसका भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। शुक्रिया।